सोचिए 1360 किलो के बच्चे को जन्म देना कैसा होगा। ये गाड़ी जितना भारी ब्लू व्हेल का बच्चा है, जो कि पूरे एनिमल किंगडम में सबसे भारी है। और ये बच्चा अपने माँ के गाय से 10 गुना ज्यादा फैट वाले दूध को पीकर हर दिन 90 किलो वजन गेन कर लेता है। धरती पर सबसे भारी बेबी एलिफेंट का है। ये 2 साल तक अपने माँ के गर्भ में रहकर 105 किलो वजन के साथ जन्म लेते हैं। सबसे बड़े एनिमल की बात करें तो जिराफ का बच्चा 75 किलो वजनी होता है और ज्यादातर जिराफ खड़ी होकर जन्म देती है, इसलिए बच्चा 2 मीटर ऊंचाई से सख्त ग्राउंड पर टकराता है। अगर सबसे एक्सट्रीम प्रेगनेंसी की बात करें तो सिंगल बैक लिजार्ड की है। ये एक साथ ट्विन को जन्म देती है जिनका वजन फीमेल से 1/3 होता है। ये वैसे ही है जैसे कि इंसान 7 साल के बच्चे को जन्म दे।